मेरा नाम संतोष पॉल है। मैं बड़ोदरा गुजरात से आया हूँ। 2017 में मैंने सर के पास रेफ़र किया था और मेरा स्नोरिंग का इश्यूज़ था। रात को सोते हुए झटके आते थे। ऑपरेशन अहमदाबाद में भी कराया था, लेकिन उससे कोई ज़्यादा इफ़ेक्टिव नहीं हुआ। तो सर के पास आके 2017 में सर्जरी हुआ। यूपीपी पैलेट का सर्जरी हुआ माउथ का, और नोज़ की हड्डी टेढ़ी थी वो ठीक किया। सर्जरी के बाद अभी 4 साल हो गए। आई एम फीलिंग क्वाइट रिलैक्स्ड। आई मस्ट से 80% आई एम रिलीव्ड। वो झटके आने बंद हो गए हैं। एंड आई मस्ट से कि वन हैज़ टू टेक एक स्टेप लेकर आगे आके यहाँ पे एक बार रेफ़र करना चाहिए। एंड आई कैन श्योर देयर इज़ नो रिस्क इन दिस सर्जरी। स्नोरिंग के लिए यू कैन गो फॉर दिस सर्जरी।